छतरपुर से शिक्षा व्यवस्था को शर्मसार करने वाला एक वीडियो सामने आया है। डुमरा के सरकारी स्कूल में पदस्थ शिक्षक महेंद्र अहिरवार क्लासरूम में बच्चों के बीच कुर्सी पर बैठे बैठे सोते नजर आए। वायरल वीडियो में शिक्षक खर्राटे लेते दिखाई दे रहे हैं, जबकि बच्चे कक्षा में मौजूद हैं। वीडियो सामने आने के बाद शिक्षा विभाग पर सवाल उठने लगे हैं। जिला शिक्षा अधिकारी पीके रैकवार ने मामले का संज्ञान लेते हुए जांच के निर्देश दिए हैं और कहा है कि जांच के बाद दोषी पाए जाने पर संबंधित शिक्षक के खिलाफ नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। स्कूल डुमरा, वहाँ के एक शिक्षक शाला में सोते हुए वायरल हो रहा है। इस संबंध में क्या प्रकार का संज्ञान आपके द्वारा लिया है? यह वीडियो भी मुझे उपलब्ध कराया गया है। मैंने इस वीडियो को देखा है और इस संबंध में हमने महाराजपुर हायर सेकेंडरी प्राचार्य को जांचकर्ता अधिकारी नियुक्त किया है। संबंधित संस्था के प्राचार्य से, संकुल प्राचार्य से भी प्रतिवेदन मांगा है और प्रतिवेदन में प्राप्त होने वाले निष्कर्षों के आधार पर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। सोलाओ हाँ, दोनों ही रहे थे।